तो मेरे साथ में मिस्टर अजय हैं, ये पटना से है ना? हाँ जी, पटना हाँ से, जी। पटना बिहार से आए हुए हैं। इनको पेन था और पेन के बाद में इनको लेग्स में पेन जा रहा था, ऐसा बताया। मैंने पूरा एग्जामिन ऑलरेडी कर दिया है इनका। फिजिकल एग्जामिन करने के बाद में आप खुद बताओ कि आपको क्या क्या प्रॉब्लम फेस हो रही है। स्टार्टिंग में जब मतलब ये बात है नवंबर की, हाँ ठीक है, हाँ। अक्टूबर नवंबर की, तो मैं जिम कर रहा था ना। जिम में ना अचानक से जब मैंने डेली रूटीन की ना, तो यहाँ पे दर्द हुआ, अकड़न हुआ, ठीक है। ओके। तो फिर मैं वहाँ पे लेट गया थोड़ी देर, ठीक ठीक है। है। लेट गया, फिर क्या हुआ कि कुछ दिन बाद मेरे यहाँ पे पेन होना स्टार्ट हुआ। मैंने उसको अवॉइड किया कि कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा मोड़ा ठीक हो जाएगा। फिर उसके बाद से यहाँ पे इधर मतलब पेन आने लगा लेफ्ट लेग में। फिर मैंने डॉक्टर से कंसल्ट किया, तो पहले ऑर्थो डॉक्टर थे, उन्होंने देखा, फिर उन्होंने बहुत सा दवाइयाँ दी, इंजेक्शन वगैरह, टेबलेट वगैरह दिया, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। ये है कि आराम हो गया, फिर दर्द स्टार्ट हो गया। तो किसी ने रिकमेंड किया कि आप फिजियो के पास जाओ। फिर वहाँ पे गया, फिर भी वहाँ भी ऐसा ही रहा, थोड़ा मोड़ा रिकवर हुआ, लेकिन फिर ऐसा ही था। फिर यहाँ पे आया, ठीक है। फिर आपको पता लगा कि आप डॉक्टर हैं, अच्छे डॉक्टर हैं, तो फिर मैंने आपके कंसल्ट किया। फिर अभी आपका ट्रीटमेंट चल रहा है, तो अभी मतलब ये कि 100 में से 80% तक तो ठीक हो गया है, ठीक है। और थोड़ा टाइम लगेगा तो मैं भी ठीक हो जाएगी पूरा। ठीक है। तो मैं इनको ऑलरेडी 2 या 3 विजिट ऑलरेडी दे चुका हूँ। आज एक और इनका ट्रीटमेंट करते हैं। ये ट्रीटमेंट के बाद में फिर हम इनसे पूछते हैं कि अभी कैसा फील कर रहे हैं, और फिर हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अभी भी थोड़ा सा पेल्विस ऊपर की तरफ लिफ्टेड है, ठीक है। लास्ट टाइम हमने काम किया था थोड़े से की स्पाइन पे, अभी सर्वाइकल पे और लंबर पे और काम करना बाकी है। इस तरफ करवट ले लो, मेरी तरफ, इस साइड टर्न कर लो, लंबा सांस लो, छोड़ दो, वेरी गुड। ठीक है। अभी ये हो गया सैक्रम पे। नाउ मैं मूविंग ऑन द L, सो दिस इज द L5 बोन एंड रोटेटिंग फ्रॉम द, वेरी गुड। अभी मैं नीचे जा रहा हूँ इंफ्रा L4 लेवल पे। रिलैक्स, ब्रीद इन, टर्न। नाउ थोरेसिक स्पाइन, इस साइड पेन है, ओके। इधर इस जगह पे है, ठीक है। ऑल राइट, रिलैक्स, ब्रीद इन, गुड। नीचे करो, रिलैक्स, 1 मोर लेवल, ब्रीद इन, आउट। लंबा सांस लो, छोड़ दो, सुपर। नाउ कमिंग ऑन C5-4, रिलैक्स, ब्रीद इन, आउट। लंबा सांस, ब्रीद इन, आउट। लंबा सांस, वेरी गुड। यहाँ से रोटेशन करेंगे, लंबा सांस, C4 and 5, breathe in, इधर पेन तो नहीं है, नहीं, इधर की तरफ टर्न करो, पेन तो नहीं है, फॉरवर्ड बेंड करो थोड़ा सा, फिर टर्न करो, पेन नहीं। ओके, पेन, थोड़ा इधर से मूवमेंट रिस्ट्रिक्टेड है। एक लंबा सांस लो, छोड़ो, एक और लंबा सांस, छोड़ो, हाथ को ऊपर लाओ, ऐसे, हाँ, लंबा सांस, वेरी गुड। इधर रखो हाथ को, पुश करना है मेरे एल्बो पे, करो, वेरी। अब टर्न करो, बेटर, ओके, ठीक है। खड़े हो,
एक बार देखो फॉरवर्ड बैंड करके, पेन बेटर है। वापस आओ, बताओ अभी पेन कैसा लग रहा है? थोड़ा सा हल्का हल्का। कहाँ पे? इस साइड अभी हल्का सा रेडिएट कर रहा है, थोड़ा सा। लेट जाओ एक बार। फेस नीचे। हाँ फेस नीचे। नी बैंड करो, देन रिलैक्स, ब्रीद इन, ब्रीद इन। सुपर। एक बार मेरी साइड टर्न करो, इधर टर्न करो, सेम पोजीशन बनाओ। ऑन राइट, स्टेप को बाहर लाओ, करेंगे। चलो पुश करो मेरे पैर पे, पुश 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 पुश, रिलैक्स, पुश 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 पुश, रिलैक्स, पुश, रिलैक्स। बेटर है ना? अब तो नहीं जा रहा है? परफेक्ट ठीक है। ठीक। अभी आप बताओ कि पहले के कंपेयर में अब पेन कैसा लग रहा है? पहले के मतलब अभी तो बहुत कम है, बहुत। जो पहले पेन था ना, यहाँ पेन होता था, फिर यहाँ सीट, मेरी जो सीटिंग जॉब है, ठीक है, 2 घंटा, आधे घंटे 1 घंटे बैठ जाओ ना, पूरा पूरा ये पेन और इधर पेन स्टार्ट हो जाता है। ऐसे लगता है कि ये ना एकदम ऐसे ऐसे मतलब चुभता है ना, ऐसे ऐसे पेन करने लगा अभी था। कितने घंटे बैठ पाते हो? अभी तो वही 8-9 घंटे 8 घंटे आराम से बैठ आराम से बैठ जाते, कोई दिक्कत वेरी नहीं। गुड। और अभी ट्रीटमेंट के बाद में जो पेन हो रहा था, लेग्स में जा रहा था, वो बेटर हो गया? हाँ अभी तो और बेटर है। ठीक है ना? हाँ। मैं आपको कुछ एक्सरसाइज भी बता देता हूँ। वो हाँ। एक्सरसाइज अगर आप रेगुलर बेस पे करोगे तो इसको मेंटेन कर पाएंगे और रेगुलर बेस पे। ठीक और है? मुझे फील भी हो रहा है कि नहीं अब ठीक हो जाएगा। हाँ, अब 80-90 तो हो गया और हो जाएगा। थोड़ा बचा हो तो हो जाएगा। ठीक है, थैंक यू।